sisters, the next one is after love, joy, peace. We are doing this bearing the fruit of the Holy Spirit. तो भाइयों बहनों, हम आत्मा के फल लगने के विषय में बात कर रहे हैं, प्रेम, आनंद और मेल के बाद अब जो है। The next in line after love, joy, peace is patience. प्रेम, आनंद, मेल के क्रम में अगला जो है वो है धीरज। Patience also means long suffering. धीरज यानी कि लंबे समय तक सहते रहना। Or endurance. या सहना उसको अंत तक। Okay. And brothers and sisters, all this fruit which we have, the nine fruit, are a quality of God. देखिए भाई बहनों, ये जो नौ फल है वो परमेश्वर के गुण है। It's a quality in Jesus. यीशु मसीह का गुण है वो। And so it's a fruit of the Spirit. तो ये आत्मा का फल है। So what, when we are saying patience, it is not just the patience that we are talking about in this world, just, but the patience that God gives. जब हम धीरज की बात करते हैं तो ये दुनिया में जिस धीरज के बारे में बात किया जाता है वो धीरज नहीं है, ये जो धीरज है वो परमेश्वर का गुण है। God is patient. परमेश्वर धीरजवंत है। Is he God patient? क्या परमेश्वर धीरजवंत है? Is God patient with us? क्या परमेश्वर हमारे साथ धीरज धरते हैं? You know, I was surprised to see that the verses which say about God's patience, patience means slow to anger and great in loving kindness or abounding in loving kindness. मैं बहुत ही आश्चर्यचकित हुआ परमेश्वर का वचन जो धीरज के बारे में बात करता है उसे देखकर। धीरज यानी कि जो है क्रोध करने के लिए धीमा होना और ज्यादा करके प्रेम करना है। So patience means not only slow to anger but abounding or being rich in loving kindness. और धीरज यानी कि सिर्फ क्रोध करने में धीमा होना ही नहीं है परंतु भरपूरी से बहुत अधिक प्रेम करना है। It says around 14 times it says in the Old Testament that God is slow to anger and abounding in loving kindness. पुराने नियम में 14 बार ऐसा कहा गया है कि परमेश्वर जो है क्रोध करने में धीमा और प्रेम में बहुतायत से वो प्रेम करता है। Not once or twice. एक या दो बार नहीं। And in, not in one book only. एक ही किताब में नहीं है ये। It's written in Exodus, it's written in Nehemiah, it's written in the Psalms many places. It's written in Joel, it's written in Jonah, it's written in Nahum. ये लिखा हुआ है निर्गमन की किताब में, योना की किताब में, भजन संगीता में, नहेमिया में, से बहुत सारी किताबों में लिखा हुआ है। Let's read Exodus chapter 34 verse 6. If anybody has got an English Bible, can just read it. तो हम पढ़ेंगे निर्गमन की किताब। Give the mic to somebody. 34 अध्याय उसका छठवां वचन। Ashish, you can read then. Exodus chapter 34 verse 6. निर्गमन 34 उसका छठवां वचन। So that word slow to anger is not shown there in that one. तो इसमें क्रोध करने में धीमा है वचन नहीं है। Okay, let us read Psalm 86:15. पढ़ेंगे भजन संगीता 88. Psalm 86:15. 88 उसका 15 वचन। Same one is written slow to anger. Okay. Anyway, so this there are 14 references that I have seen where it is written God is slow to anger and abounding in loving kindness. तो ऐसे 14 वचन हैं पुराने नियम में जो मैंने देखी है कि परमेश्वर क्रोध करने में धीमा है और प्रेम में बहुतायत से वो प्रेम करता है। So that's the nature that what God wants us to have. When you think of patience, is slow to anger. तो ये जो गुण है परमेश्वर चाहते हैं कि वो हमारे पास धीरज के बारे में देखा जाए तो वो क्रोध करने में धीमा हो। And also rich in loving kindness. और करुणा में, प्रेम में बहुतायत से भरपूर होगा। What happens when we get angry? साधारण रूप से कैसा होता है कि हम बहुत जल्दी से क्रोधित हो जाते हैं। Small things we get angry. छोटी-छोटी चीजों में ही गुस्से में आ जाते हैं। That's the patience that we need to have. तो ये एक धीरज हमारे पास होना चाहिए। James 1:4 says. याकूब पहला अध्याय उसका 14 वचन कहता है। But let patience have its perfect work that you may be perfect and complete, lacking nothing. याकूब पहला उसका 4 पर धीरज को अपना पूरा काम करने दो कि तुम पूरे और सिद्ध हो जाओ और तुम बात की घटी ना रहे। And in the Christian life, patience is very much essential. और मसीही जीवन में धीरज धरना जो है बहुत ही जरूरी है। Hebrews 6:12 says, through faith and patience inherit the promises. इब्रानियों 6 अध्याय उसके 12 वचन में कहा गया है ताकि तुम आलसी परंतु
जो विश्वास और धीरज के द्वारा प्रतिज्ञाओं के वारिस होते हैं. So when we have the promises of God, it doesn't come instantly. जब हमारे पास परमेश्वर की प्रतिज्ञाएं होती है वो तो एकदम से नहीं आता हमारे पास. When you think about Abraham's life, जब आप अब्राहम के जीवन के बारे में सोचते हैं, Abraham waited patiently and then he got Isaac. वो अब्राहम धीरज धर के इंतजार करता रहा फिर उसे इसहाक मिला. Job was an example of patience. अय्यूब धीरज का एक उदाहरण है. In his sufferings, उसके सहने में. And it says James 5 that you see the end of the Lord for him. तो हम देखते हैं याकूब के पांचवें अध्याय में कहा गया है कि परमेश्वर का उसके जीवन के विषय में जो अंतिम कार्य है आप देखते हैं. So brothers and sisters, this the fruit of the spirit which we are going through. भाइयों बहनों यदि आप आत्मा के फलों के द्वारा जाएंगे. We may have in some of the fruit we may be very weak in that areas. कुछ फलों के विषय में हो सकता है कि उन क्षेत्रों में हम कुछ कमजोर हों. And some we may find that you know by God's grace we have some. So we are in need of whichever we are in need we must say Lord right. Maybe patience may be very much lacking for us. कुछ चीज़ों में जो है कुछ फल हमारे अंदर हो कुछ फल जो है वो हमारे अंदर कमी हो तो हम परमेश्वर से मांग सकते हैं कि हो सकता है धीरज में कमी हो तो प्रभु से मांगी प्रभु हम मुझे धीरज दे. We all lack patience. I lack patience. हम सभी जो है हम में सभियों में धीरज की कमी है. मुझ में धीरज की कमी है. Pray for the patience and God's grace and God's patience to come to our lives. परमेश्वर की जो धीरज है परमेश्वर की शांति है वो हमारे हृदय में आने के लिए हम प्रार्थना करें परमेश्वर से. The next one is kindness. और दूसरा है कृपा. So kindness is mildness of temper. कृपा जो है हमारा जो तापमान है यानी कि जो गुस्सा करने क्रोध में धीमे रहना है. Calmness of spirit. और आत्मा में शांत रहना है. And an attitude or a nature to treat everybody with politeness. और सभियों के साथ करुणालु रहने का एक मनोभाव होना है. Jesus was always kind. परमेश्वर हमेशा प्रभु यीशु मसीह हमेशा करुणालु थे. Especially to the needy. खास करके जो जरूरतमंद है उनके प्रति. When somebody came to him and saying, Lord, are you willing that I should be healed? जब कोई आके प्रभु से पूछता है कि प्रभु क्या मैं चंगा हो जाऊं ऐसी आपकी इच्छा है? What Jesus said, I am willing. प्रभु यीशु ने क्या कहा उनसे? हाँ मुझे इच्छा है. And then his words were, you know, to all the needy people who said, Lord, can you come to me to help me for that this thing? He said, I will come. जितने लोग जरूरतमंद थे जितनों ने भी उनसे पूछा कि प्रभु मेरी मुझे आपसे आपकी जरूरत है क्या आप मेरी आकर मदद कर सकते हो तो प्रभु ने उनसे क्या कहा मैं आऊंगा मदद करूंगा. Then he would say, be of good courage. और फिर कहा गया है कि अच्छे भलाई के विश्वास का हो. Do not fear. कभी भी डरो मत. These are words of kindness. तो ये जो है करुणा के या कृपा के शब्द है. And brothers and sisters, God is kind. परमेश्वर जो है भाइयों बहनों बहुत कृपालु है. How many of you feel that God is kind? आप में से कितने लोगों को ऐसा लगता है कि परमेश्वर कृपालु हैं? Because he has been kind to us. क्योंकि प्रभु हमारे साथ बहुत ही कृपालु रहे हैं. But if you, many people in this world must be feeling that God is not kind. He's very angry and he wants to punish everybody. हो सकता है कि दुनिया के बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता होगा कि परमेश्वर जो है वो कृपालु करनालु नहीं है बहुत ही गुस्से में है सभी को दंडित करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं. Titus 3:4 says. तितुस तीसरा अध्याय उसका चौथा वचन कहता है. But when the kindness of God, our Savior and His love for mankind appeared. पर जब हमारे उद्धारकर्ता परमेश्वर की कृपा और मनुष्यों पर उसकी प्रीति प्रकट हुई. And Romans 2:4 says. रोमियो 2 उसका 4 कहता है. The kindness of God leads us to repentance. और जब परमेश्वर की कृपा जो है वो हमारी अगुवाई पश्चाताप की ओर करता है. Brothers and sisters, whenever we have known the kindness of God, then it is easy for us to repent. देखिए भाई बहनों जब हम परमेश्वर की कृपा को जान पाते हैं तो हमारे लिए पश्चाताप करना बहुत ही आसान हो जाता है. The kindness of God was revealed because Jesus died for us. प्रभु परमेश्वर का जो करुणा है वो कहाँ पे प्रकट हुआ? क्योंकि प्रभु यीशु मसीह हमारे लिए मरे. That God had mercy on us. कि परमेश्वर हम पर दया दिखाई. In spite of all our wrongdoings, he is willing to forgive us. हमारे जितने बहुत सारे गलत कामों के फिर बावजूद परमेश्वर हमें क्षमा करने के लिए तैयार हुए. When I realize that, then repentance comes.
जब मुझे इस बात का एहसास होता है तो पछता पाता है. So that is a wonderful thing how repentance comes when we know the kindness of God. तो ये बहुत ही अद्भुत सी बात है कि जब परमेश्वर की करुणा के विषय में हमें पता चलता है तब पछताप आता है हमारे अंदर. So just as God is very slow to anger, he is also kind. जैसे ही परमेश्वर क्रोध करने में धीमा है वैसे ही वो कृपालु भी है. There's a beautiful verse in Psalm 18 verses 25 and 26. भजन संहिता 18 उसका 25 और 26 वचन जो कि बहुत ही अच्छा है. And this can be really true because different people feel about God in different ways. ये बहुत ही सच हो सकता है क्योंकि अलग-अलग लोग परमेश्वर के बारे में अलग-अलग एहसास रखते हैं. Let us read this, and some of you may have heard about this, but this is a very revealing word. आप में से कुछ लोगों ने इस वचन को सुना होगा पर बहुत ही प्रकटीकरण देने वाला एक वचन है ये. Now listen to this carefully. With the kind. Thou dost show thyself kind. करुणालु के साथ आप करुणालु परमेश्वर करुणालु रहता है. With the blameless, thou dost show thyself blameless. जो निर्दोष रहता है उसके साथ परमेश्वर निर्दोष अपने आप को दिखाता है. With the pure, thou dost show thyself pure. और जो शुद्ध रहता है उसके प्रति परमेश्वर अपने आप को शुद्ध दिखाता. With the crooked, thou dost show thyself astute. Psalms 18 verse 25-26. With the crooked man, जो कि कुटिल व्यक्ति होता है, God shows himself also as twisted. और परमेश्वर भी उसके साथ कुटिल ही रहता है. A crooked man thinks that God is also twisted. परमेश्वर जो टेढ़ा व्यक्ति है, वो सोचता है कि परमेश्वर भी तिरछा ही है. So if we are not kind, we will also think that God is not kind. यदि हम करुणालु ना हो, तो हम भी सोचेंगे परमेश्वर भी करुणालु नहीं है. We are not pure. When we are pure, we know that God is pure. जब हम शुद्ध हो, so it's a very important thing that we practice kindness in our life. तो बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि हम अपने जीवन में करुणालु होने का अभ्यास करें. Allow the spirit, fruit of the spirit of kindness to come into our life. और आत्मा का जो फल ये कृपा है जो है वो हमारे जीवन में आने की अनुमति दे हमें. Then we'll always see God as kind. फिर हमेशा हम परमेश्वर को कृपालु ही देखेंगे. As a kind father. जैसे कि कृपालु पिता है वो. Who's always wanting to do us good only. जो हमेशा हमारे लिए भलाई ही करना चाहते हैं. We'll never feel the terror of the Lord. परमेश्वर का जो भय है वो हम पर नहीं आएगा. Or the anger of the Lord. All those things. We will picture God as one who is our loving father. परमेश्वर के क्रोध के विषय में हमें नहीं इतना ये लोग हम सोचेंगे कि परमेश्वर जो है एक दयालु करुणालु और प्रेमी पिता है. And we'll not take advantage of that. और उसका फायदा भी नहीं उठाएंगे हम. His kindness will lead us to repentance. उसकी जो करुणा है वो हमारी अगुवाई पश्चाताप की ओर करेगा. We will become pure like him. हम परमेश्वर के समान और शुद्ध होते जाएंगे. So the kindness is a great need in our life. जो कृपा है वो हमारे जीवन की सबसे बड़ी जरूरत है. The next one is goodness. अगला जो है वो है भलाई. It says about the goodness of God. यहाँ पे परमेश्वर की भलाई के विषय में कहा गया है. Read Psalm 25:8. हम पढ़ेंगे भजन संहिता 25 उसका 8. Good and upright is the Lord, therefore he instructs sinners in the way. यहोवा भला और सीधा है, इसलिए वह पापियों को अपना मार्ग दिखलाएगा. It says about Jesus that he went about doing good and healing all who were oppressed. प्रभु यीशु के बारे में कहा गया है कि प्रभु यीशु जो है हमेशा भलाई करते रहे और जो भी दबे हुए और क्लेश में थे उनको प्रभु छुड़ाते गए. So goodness has to do with some helping around. तो जो भलाई है वो जो है हमारे दूसरों के लिए जो मदद करना है उससे ताल्लुक रखता है. So when Jesus went about doing good is that whenever people called him, he went and he helped them. जब कहा गया है कि प्रभु यीशु मसीह हमेशा भलाई करते रहे, इसका मतलब ये है कि जब भी लोगों ने उनको बुलाया अपनी जरूरत में तो प्रभु गए और प्रभु ने उनकी मदद की. He met the need. उनकी जो जरूरत है उसकी उसको पूरा किया प्रभु ने. This is something which is not an easy thing. भाइयों बहनों ये एक ऐसा चीज है जो कि आसान नहीं है. To do good means it will inconvenience us. भलाई करने में हमें कोई असुविधा हो सकती है. It will cost us something also. उसके लिए हमें कुछ चुकाना भी पड़ सकता है. But if we have the habit of, we have the desire to do good to whoever comes our way. यदि हमारे अंदर ऐसे एक लालसा और इच्छा हो कि जो कोई भी हमारे जीवन में आते हैं उनके लिए हम भलाई करते जाएं. Then that is what we are supposed to do. It says in Galatians 6:10. कहा गया है गलातियों उसके 6 अध्याय के 10वें वचन में. So then as we have opportunity let us do good to everyone
especially of those of the household of faith. गलातियों छठवां अध्याय उसका दसवां वचन. Let us do good to all everyone. Hebrews 13:16 says. इब्रानियों 13वां अध्याय उसका 16वां वचन कहता है. Do not neglect to do good and to share what you have, for such sacrifices are pleasing to God. पर भलाई करना और उदारता से उदारता ना भूलो, क्योंकि परमेश्वर ऐसे बलिदानों से प्रसन्न होता है. The apostle Paul also tells that let our people learn to do good. प्रेरित पौलुस कहते हैं कि हमारे लोगों को भलाई करना सीखने दो. So brothers and sisters, this is something which we are all by nature very selfish. भाइयों बहनों, हम जो है प्राकृतिक रूप से, स्वाभाविक रूप से हम बहुत ही स्वार्थी होते हैं. We want to think of only ourselves. हम सिर्फ अपने ही बारे में सोचना चाहते हैं. But to do good. पर भलाई करना. When we see one need and when we do good, then we inconvenience ourselves. जब कोई जरूरत को हम देखते हैं और वहाँ पे हम भलाई करने जाते हैं, हो सकता है कि हमें कुछ असुविधाएं हो उसमें. So there is a the word of God speaks about a good man. परमेश्वर का वचन एक अच्छे मनुष्य के बारे में बात करता है. Somebody will be willing to die for a good man. जो ऐसा एक व्यक्ति जो अच्छे भले मनुष्य के लिए मरने की इच्छा रखता हो. But not may not be willing to die for a righteous man. हो सकता है कि वो एक धार्मिक पुरुष के लिए मरने के लिए तैयार ना हो. That means it shows that the good man is has more value actually for people. इसका ये दिखाता है कि जो भला मनुष्य है वो लोगों का ज्यादा मूल्य रखता है. So basically Jesus went about doing good. He's our example. तो बुनियादी रूप से हम देखें तो प्रभु यीशु मसीह हमेशा भलाई करते गए, तो वो हमारे लिए एक उदाहरण है. Yeah. Then the next one is faithfulness. दूसरा जो है विश्वास योग्य बना रहना है. So again God is faithful to answer our prayers. परमेश्वर जो है हमारे प्रार्थना का उत्तर देने में बहुत ही विश्वास. The word of God says that God is a faithful God. परमेश्वर का वचन कहता है कि परमेश्वर जो है बहुत ही विश्वास योग्य परमेश्वर है. He gives us promise so that because he is faithful. परमेश्वर हमें वायदे देते हैं क्योंकि वो विश्वास योग्य है. And in Christian life faithfulness is a very important aspect. एक मसीही जीवन के लिए जो है विश्वास योग्य बने रहना जो है एक बहुत ही महत्वपूर्ण पहलू है. See, when we give some word or promise and we don't keep it, then we are not faithful. जब हम कोई बात कह देते हैं, कोई वायदा कर देते हैं और उसमें हम बने नहीं रहते हैं, तो हम विश्वास योग्य नहीं है. So whatever we say, do we do it? जो कुछ भी हम कहते हैं तो क्या वो हम करते भी हैं? Or we are just people who say something and we don't keep our word. या तो फिर हम ऐसे लोग हैं जो बोल तो देते हैं परंतु हमारे बात को रखते नहीं है, करने में नहीं करते. Other thing is that when somebody entrusts something to us. दूसरी बात ये है कि अगर कोई हमारे पास कोई चीज भरोसा करके दे रहा हो. This is where our faithfulness is tested. तो यहाँ पे हमारी विश्वास योग्यता का परख होता है. Maybe at home parents say something to be done. हो सकता है घर में माता पिता ने कुछ करने के लिए कह दिया हो. Maybe the husband says something to the wife. हो सकता है कि पति ने पत्नी से कुछ कह दिया हो करने के लिए. Or the wife tells the husband to do something. या तो फिर पत्नी ने पति से कुछ करने के लिए कह दिया हो. Maybe in our workplace our boss tells us to do something. या तो फिर हमारे काम के जगह पे बॉस ने कुछ करने के लिए कहा हो. In the church we are told to do something. या तो फिर कलीसिया में हमें कुछ करने के लिए कहा गया हो. And we say yes. और हम कह देते हैं हाँ. Then we forget about it. फिर हम उसके बारे में भूल जाते हैं. So that is not faithfulness. तो ये विश्वास योग्यता नहीं है. Especially in the workplace and all, it is very much seen this. खास करके हम काम की जगह पे इसे देखा जाता है. We tell somebody to do and he doesn't do it 2-3 times. हम किसी को कुछ करने के लिए कहते हैं और 2-3 बार वो बोलता है करता नहीं है. Then that is the impression that you get. तो वो एक प्रभाव आपको मिलता है. You go to another person who does that. फिर आप दूसरे एक व्यक्ति के पास जाते हो जो वो काम को करता हो. Brothers and sisters, all young people, we need to be faithful. तो भाइयों बहनों, हम जितने भी जवान हैं आप लोग, आपको विश्वास योग्य बने रहना चाहिए. Luke chapter 16 verse 10 says. लूका 16वां अध्याय उसका 10वां वचन कहता है. It's a verse that for each one of us, every Christian. तो ये हम हर एक मसीही के लिए एक वचन है.
जो थोड़े से थोड़े में सच्चा है वह बहुत में भी सच्चा है, और जो थोड़े से थोड़े में अधर्मी है वह बहुत में भी अधर्मी है। He who is faithful in a very little thing is faithful also in much. He who is unrighteous in a very little thing is unrighteous also in much. So our faithfulness is actually seen in small things. देखिए हमारी जो विश्वास योग्यता है वो छोटी छोटी चीजों में देखा जाता है। Sometimes we feel that oh, if I'm given a big, why these people are not giving me a big task? कई बार हमें ऐसा लगता है कि यदि मुझे बड़ा ही काम दिया जाता, ये लोग तो मुझे बड़ा काम देते ही नहीं हैं। I want a big task. मुझे बड़ा काम चाहिए। No? But when they are not faithful in small things, how can you give a big task? यदि आप छोटी चीजों में ही विश्वास योग्य नहीं है तो आपको बड़ा काम कैसे दिया जाए? Because all of us who are faithful in small things will get a bigger task. भाइयों बहनों, हम में से हर एक लोग जो छोटी छोटी चीजों में विश्वास योग्य बने रहते हैं उन्हें बड़ा बड़ा काम मिलेगा। God will, we have got a whole lifetime to get bigger, bigger tasks. हमारे पास पूरी जिंदगी पड़ी है कि परमेश्वर हमें बड़े बड़े कार्य हमारे हाथों में सौंपे। Be faithful in the small thing. तो फिर छोटी छोटी बातों में ही विश्वास योग्य बनना सीखे आप। Yesterday in the youth meeting, brother Sunil Punan said about being faithful with that one mina. और कह कल जो जवानों की सभा थी उसमें भाई सुनील पुनन ने कहा कि जो एक मीना दिया गया है उसमें विश्वास योग्य बनने के बारे में। We are looking for 5 meena or 10 meena. हम जो है 5 meena या 10 meena को देख रहे हैं। But that one meena which we have got, परंतु एक जो सिक्का हमें मिला गया है, if we are faithful, यदि हम उसमें विश्वास योग्य हैं, God will say good and faithful servant. तो परमेश्वर कहेगा कि अच्छा भला विश्वास योग्य दास। But instead we say oh, one meena only, I don't have anything. And we are disgusted or we are disinterested in doing things. उसके बजाय यदि हम ऐसे कहें कि हमारे मेरे पास तो एक ही सिक्का दिया गया है तो हम उसको करने में बहुत ही निंदित और लज्जित हो, उस बात को लेकर नहीं करने के लिए राजी हो। So the nature of God is faithfulness. परमेश्वर का जो स्वभाव है वो है विश्वास योग्यता। Let us see, all these things are, we are not perfect, but we seek and say, God, add this in my life, make work it out in my life. Let me bear this fruit. देखिए हम सभी इस बातों में सिद्ध नहीं है, परंतु हम परमेश्वर के सामने जाके कह सकते हैं कि परमेश्वर ये जो सारे फल है वो मेरे जीवन में आने के लिए आप कार्य किए, अपने आप को सौंपे तो परमेश्वर कार्य करेंगे। Okay, now we come to gentleness. अभी हम आते हैं gentleness. नम्रता। Gentleness is another fruit of the spirit. नम्रता जो है आत्मा के फल का और एक पहलू है। Which we need in our life. जो हमारे जीवन में हमें जरूरत है। And if we have that quality in our life, life will become so easy for many people. यदि ये गुण हमारे जीवन में हो तो लोगों के लिए हम जो है ये जो है बहुत ही लाभदायक हो सकता है। Gentleness is not something you know that you accept whatever comes your way. नम्रता का मतलब ये नहीं है कि हमारे जीवन में जो कुछ भी हो रहा हो उसे हम अपने अपना रहे हो ऐसे ही। It's not a surrender of our rights or being a coward. हमारे अधिकारों को एकदम से छोड़ देना या तो फिर एक डरने वाला होना नहीं है। But it's opposite of sudden anger. परंतु ये जो है एकदम से गुस्से में आने के विरोध में है। Harboring any malice in our heart. हमारे हृदय में कोई भी अशुद्ध बातों को रखने के विरोध में है। Now, Jesus Christ, when he was before the high priest, he said, why do you strike me? जब प्रभु यीशु मसीह महायाजकों के सामने खड़ा हुआ तो प्रभु ने कहा कि तुम मुझे मारते क्यों हो? Or rather he said, what evil I have done? If I have done some evil, you say that. वो कहते हैं कि मैंने क्या बुरा किया है, अगर यदि मैंने कोई बुरा किया है तो मुझसे कहो वो क्या किया है मैंने। If I have not done, why did you strike me? यदि मैंने कोई भी बुराई नहीं की है, कोई भी गलत काम नहीं किया, तुम मुझे मारते क्यों हो? That Jesus said. ये प्रभु यीशु ने कहा। Okay. Paul said when he as a Roman they condemned him and they beat him and they were putting him in the jail and then they realized that he is a Roman and they said now let us secretly take him out. और हम पौलुस के बारे में देखते हैं कि पौलुस रोमा में जो है पकड़ा गया, उसे जो है मारा गया, उसको दंडित किया गया, उसको बंदीगृह में डाला गया, और जब लोगों को पता चला कि एक रोमी है तो उन्होंने कहने लगे कि चलो एकदम चुपके से इसको बाहर निकाल देते हैं। He said no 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 he was not he said he had that right for Roman he wanted to use it. He said they did that which they was not lawful, now let them only come and take me out.
तब पौलुस ने कहा कि नहीं नहीं मैं तो रोमी हूँ, जो नियम के विरोध में है वही इन लोगों ने मेरे साथ किया है, तो उनको ही आकर मुझे यहाँ से बाहर निकालने दो। At the same time, Christ was the model of gentleness. प्रभु यीशु मसीह जो है नम्रता का एक आदर्श है। Read in Matthew chapter 11. हम उसे पढ़ते हैं मत्ती उसके 11वें अध्याय में। Verse 29. 29 वचन। Matthew chapter 11 verse 29. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you shall find rest for your souls. मत्ती 11वां अध्याय उसका 29वां वचन, मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो और मुझसे सीखो, क्योंकि मैं नम्र और मन में दीन हूँ, और तुम अपने मन में विश्राम पाओगे। Similarly, Paul was one who endured so much of evil, so much of hardships because of his gentle attitude. और पौलुस एक ऐसे व्यक्ति हैं, उनके नम्रता के स्वभाव के कारण बहुत सारे क्लेश, बहुत सारी जो विपरीत बातें हैं, विपत्ति की बातें हैं, उन्होंने अपने जीवन में सहा। So gentleness is a proof of the greatness of a soul. तो ये नम्रता और दीनता जो है एक आत्मा के महानता को दिखाता है। It comes from a heart which is too great to be moved with minor insults. तो वो एक ऐसे हृदय से बाहर निकालता है जो छोटी छोटी निंदा को देखकर आसानी से जो है गिर नहीं जाता है। See, there are people who insults who insult us. Some it may be not a big thing, but still some small insults. ऐसा हो सकता है कि लोग हमें हमारा अपमान करते हो सकता है ये बड़ी बड़ी बातें नहीं हो, बट छोटे विषय में कहीं पे अपमानित किए हो या निंदा की हो। Small or big. छोटी सी। Small or big. छोटा या बड़ा। But they are not affected. पर उनको उन पर उसका प्रभाव नहीं पड़ा। They feel that they, when people do that, instead of getting angry on them, they feel pity on them. और जब लोगों ने उनके साथ ऐसा किया तो उनके साथ क्रोध करने के बजाय उनके ऊपर इनको जो है दुख आया कि वो ऐसे कर रहे हैं। So other thing is that gentleness is opposite of getting irritated and upset with people. और दूसरी बात ये है कि जो नम्रता जो है लोगों के प्रति चिड़चिड़ाहट होना, उनसे जो है नाराज हो जाना, उसके विपरीत में है वो। So brothers and sisters, the gentle attitude, gentle nature is something which should be seen in our lives. तो भाइयों बहनों, ये एक नम्रता दीनता का स्वभाव हमारे जीवन में देखा जाना चाहिए। What do our home people think about us? हमारे जो घर के लोग जो है वो हमारे बारे में क्या सोचते हैं? What do our church people think about us? हमारे कलीसिया के लोग हमारे बारे में क्या सोचते हैं? Do we have a gentle nature? क्या हमारे अंदर एक नम्र स्वभाव है? Or always irritable and angry? या तो फिर हमेशा चिढ़ जाते हैं, गुस्से में आ जाते हैं? Okay. So may God help us to have that nature of Jesus, which is he was gentle and humble in heart. परमेश्वर हमारी सहायता करें कि प्रभु यीशु मसीह जैसे कि दीन और नम्र थे अपने हृदय में, वैसे ही हमारे अंदर वो स्वभाव। We come to the last one, self control. हम आखिरी बात की ओर आते हैं जो कि स्वयं पर नियंत्रण रखना है। Which is something which is probably the most essential thing. जो कि हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी चीज है। And quite least manifested in us. और बहुत ही कम हमारे अंदर प्रकट होता है। So it is the power or dominance which we have over some exciting passions, some exciting passions that we have a control and dominance over that. तो ऐसी बात है, हमारे जीवन की जो जुनून है हमारे जीवन की, उसके ऊपर एक हमारा नियंत्रण होना है, उसके ऊपर हमारा अधिकार होना है। Self control is having a rule over ourselves, over the evil tendencies of our nature. हमारे स्वयं के अंदर जो बुरी चीजें हैं उसके ऊपर हम जो नियंत्रण रखते हैं वो है स्वयं। When the Holy Spirit works in us, then he makes us moderate instead of extreme in some indulgences and desires. जब पवित्र आत्मा हमारे अंदर कार्य करता है, जो हमारी बड़ी अंदर की लालसाएं, इच्छाएं हैं जो बुरी है, वो हम ज्यादा करने के बजाय परमेश्वर हमें उसमें धीमे रहने में सहायता करता है। Self-control is self-restraint to one's desires and lusts. और जो स्वयं की बहुत लालसाएं और जो इच्छाएं होती है उसको रोके रहने में सहायता करता है। See, self-control comes into play when we are eating.
और स्वयं पर नियंत्रण रखना जो है तब कार्य करता है जब हो सकता है हम खा रहे हो कुछ all activities in talking जब बात कर रहे हो what we talk क्या बोलते हैं हम how much we talk कितना बोलते हैं हम and all other things discipline basically it's a discipline it's a what about sleep और खास करके बुनियादी रूप से देखा जाए तो ये अनुशासन है तो सोने के विषय में क्या then it in tendencies to do some evil things that all requires that self control तो एक ऐसा स्वभाव जहां पे इच्छा हो कि बुरी बुरी चीजें हम करें तो उसके ऊपर सारी चीजों के ऊपर एक नियंत्रण 2 Timothy 1:7 says दूसरा तिमोथियुस उसका पहला अध्याय 7वां वचन कहता है read it sister क्योंकि परमेश्वर ने हमें भय की नहीं पर सामर्थ और प्रेम और संयम की आत्मा दी है God has given to us not a spirit of God has given to us not a spirit of fear but as God has given to us a spirit of love sound mind and discipline and self control love no? Yes. spirit of English anybody can read power love yeah so god has given to us a spirit of power and of love and of discipline parmeshwar ne hame samarth prem aur sayam ki atma di hai so this is a christian life that self control unless we exercise we will not be running the race तो हमारे मसीही जीवन में यदि हम स्वयं पर नियंत्रण रखने की बात का अभ्यास नहीं करेंगे तो हम इस दौड़ को अच्छे से दौड़ नहीं पाएंगे भाइयों बहनों हम आत्मा के फलों से गुजर चुके हैं डेली आवर रिक्वेस्ट टू गॉड मस्ट बी लॉर्ड हेल्प दीस थिंग्स टू बी इन माय लाइफ और प्रतिदिन परमेश्वर के साथ हमारा निवेदन ये होना चाहिए कि प्रभु ये सारे फलों से मुझे भर दीजिए आप एंड एज गॉड वर्क्स इन अस टू कोऑपरेट विद हिम और परमेश्वर जैसे ही हमारे अंदर काम करते हैं तो हमें परमेश्वर का साथ देना है so that these would be formed in our life. ताकि ये सारी चीजें हमारे जीवन में उत्पन्न हो जाएं। See, we desire and God will work. देखिए हम अगर अपने अंदर इच्छा रखो तो परमेश्वर कार्य करते हैं If you don't desire, nothing will happen. यदि आप इच्छा ही ना रखो तो कुछ भी नहीं होगा we may be people who lack all these things. हो सकता है कि हम ऐसे लोग हैं जिनमें इन सारी चीजों की कमी हो we have just to desire to God and he will start working in our life. जैसे ही हमारे मन में हम इच्छुक हो जाएंगे तो परमेश्वर वैसे ही हमारे जीवन में कार्य करना शुरू कर देंगे If we are not gentle today, यदि आप अभी जो rather, we are not very gentle today, या तो फिर अभी हम इतने नम्र नहीं हो He will make us gentle. तो वो हमें दीन बनाएंगे He will change us. वो हमें बदलेंगे okay, all this, if we are not self-controlled, यदि हम स्वयं पर नियंत्रण नहीं रखते हैं you must pray, Lord, this is my need. And God will change us. तो हम प्रार्थना करें कि प्रभु ये मेरी जरूरत है तो परमेश्वर बदलेंगे उसे. May this be the desire of our heart. हमारे हृदय की इच्छा यही हो. This is why we are filled with the Holy Spirit. ये हो सकता है जब हम पवित्र आत्मा से जो है भरपूर रहें. So that the fruit of the Spirit will be seen in us. ताकि ये आत्मा के जो फल है वो हमारे अंदर प्रकट हो. So that we can fulfill God's plan for our life. ताकि हम परमेश्वर की इच्छा जो हमारे जीवन के लिए है वो पूरी कर सकें. And be a blessing to others. ताकि हम दूसरों के लिए एक आशीष का कारण बन सकें.